बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट पानीपाग को नहीं आईएमडी कला हाई अलर्ट वज्रपात सहित एसबू राज्यगुड़िक कुआपथर वर्षा हेब एसबू जिला सावधान आगु बात्या भय एपटे 2 दिन आहरी रहिब कोहला पाग गोटे 2टी स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना पानीपाग विशेषज्ञ आकलन आउ सेपटे 15 रु पुणी बढ़ वर्षार परिमाण आसुची पुणी एक पश्चिमा झड़ जानतु आपण सहर में पाग किपरि हेब। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुचंती आजर ताजा खबर तेज या कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन आजर भिडियो आपण मैंने जानीपारे तेज आपण मैंने जानापी वीडियो को शेष पर्यटन देखूँ ता पूर्व वीडियो को लाइक करने सहित अलग सांग साथी मान वीडियोटी को शेयर करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल में नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज पश्चिमा झड़ प्रभाव में उपकूल और यार पार्श्ववर्ती अंचल में आकाश मेघाच्छन्न रहा सह किछि स्थान में वर्षा होइछि। सक्रिय पश्चिमा झड़ प्रभाव में मयूरभंजर जामदारे 2 मिलीमीटर एवं बहलदारे 2.2 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड कर जाइछि। आज मध्य पश्चिमा झड़ प्रभाव में पाग मेघुआ रही एवं किछि स्थान में हल्का वर्षा हेउछि एवं किछि स्थान में मध्यम धरणर वर्षा हेबा सहित किछि स्थान में प्रबल वर्षा हेबार संभावना थिबा सूचना दैछन्ति पानीपाग विज्ञानी उमाशंकर दास। विशेषकर उपकूल ओडिशा समेत केन्दुझर मयूरभंज अनुगोल ढेंकानाल खोर्धा नयगढ़ और कंधमाल आदि जिला अंचल में हल्का वर्षारू मध्यम धरणर वर्षा हेबाकु थिबा बेले किछि स्थान में प्रबल वर्षा होई पारे। तेबे आसंता काली मध्य एभली पाग जारी रहिबो। तेबे आसंता 14 तारिख पर्यंत एभली पाग जारी रहिबो बोली कहिछि पानीपाग विभाग। तेबे आसंता काली संध्यारू पाग आहुरी बदली जिवो पुणी बढ़िबो वर्षार परिमाण संध्या बेलकु पाग आहुरी परिवर्तन हेबो एवं परदिन ठारू तापमात्रा पुणी बढ़िबा नै सूचना दैछन्ति पानीपाग विशेषज्ञ। अन्यपटे आशा कर जाउछि वर्षा ले जंगल लागिथिबा निया मध्य लिभिबो किंतु आखि दृष्टिया वर्षा होई नथिबारु जंगल निया लागिबाकू नै बढ़िछि चिंता। आउ सेपटे डराउछि बात्या भीषण ग्रीष्म आनी पारे बात्या आउ पटे वर्षा परे पुणी हेबो निया वर्षा।